आज ना मुझे मार्केट में शॉपिंग के लिए जाना था, तो मैंने सोचा झटपट वाली सब्जी बनाई जाए। तो झटपट से कढ़ाई को मैंने गैस पर रख दिया और कढ़ाई में तेल डालकर उसे गर्म किया। अब तेल में मैंने हरी मिर्च डाली, राई डाला, जीरा डाला, सबका तड़का लगा दिया और साथ में पिसी हल्दी और पिसी मिर्च डालकर सब्जी डालकर उसे अच्छे से मिक्स कर दिया और साथ में नमक को डालकर इसे पकने के लिए ढक दिया। तो फिर अब मैंने सब्जी में पिसी धनिया और पिसी खटाई को डालकर इसे अच्छे से मिक्स किया। अब सब्जी में हरी धनिया को डालकर इसे हरा भरा कर दिया। फिर अब क्या करना है, खाओ पियो और मौज उड़ाओ।